कफ सिरप्र कला कारबार पश्चिमरू उपकूल ओडिशा को लंबिची चेर औषध नारे विष बिक्री करुछंती माफिया खोला पड़िया हेउ कि ट्रेन जुआड़े देखिब सबुठी मालमाल कफ सिरप बोतल बौद्ध जिले में दिनकू दिन कफ सिरप्र बेआईन कारबार बढ़िबार लागिछि। युवक माने क्षणिक आनंद पाई कफ सिरप सेवन करुछंती वीडियो करी बिना भय रे सोशल मीडिया रे अपलोड करुछंती युवक। किछि हाथ गणती औषध दुकान रे बिना प्रेस्क्रिप्शन रे खुल्लम खुल्ला कफ सिरप बिक्री को एथिपाई दायी करा जाइछि। कफ सिरपटा प्रकृत में काश सेटा व्यवहार हवा कथा किंतु ताकू निशा भाव में व्यवहार बहुत वर्ष धरिकी एटा चलिलानी। एटा जे केवल आमर एठर प्रोब्लेम सेटा नुहे विभिन्न जगह देखा मिलूँ। कफ सिरपटा को अल्प दाम रे निशा द्रव्य हिसाब रे युवक माने व्यवहार करछंती। सेटा हेले कोन होउची आपनकर निशार प्रभावटा अधिका रहउची एवं गंध हो नै पाटी। संविधान अनुसार सेटा बैन हैनी किंतु एसोसिएशन लेखिकी ओडिशा रे मात्र आमे एटा बिकिबुनी बोली निष्पत्ति नैछु। जो माने बिकुथिबे आमे तांका पाखु जाइकरी बंद करके पैक करके रिटर्न करिया पे आदेश देउछि। बौद्ध को बेआईन कफ सिरप चलान बेआईन बिक्री को रोकबारे विफल प्रशासन। 2021 रे बौद्धर चारिछक निकट रे 16 पेटी कफ सिरप बोतल जबत करने सह जड़े अभियुक्त को गिरफ्त करथिला पुलिस। 2022 रे गांधी छक निकट एक कार सह 640 बोतल कफ सिरप और निशा टैबलेट जबत करने सह जड़े अभियुक्त को गिरफ्त करा जायतिला। 2025 जून 6 रे रेकोडल रे पुलिस भय रे कफ सिरप भर्ती कार को निया लगाई माफिया फेरार हेबा खबर चर्चा पालटिथिला। जुलाई रे करुणापाली गाँ निकटरू 1798 बोतल कफ सिरप सह एक कार जबत करथिला पुलिस। तथापि बेआईन कारबार उपरे लागि पारुनी रोक। सिरप निश्चित भाव आम जानी खास कि अन्य जो औषधीय भाव में व्यवहार औषध भाव में व्यवहार करा किंतु ताकू जो निशा भाव में व्यवहार कर जो किशोर बालक मैंने कहतु कि युववर्ग कहतु निश्चित भाव में अत्यंत दुखदपूर्ण विषय। आम पुलिस तरफ पदक्षेप चली ऑपरेशन प्रहार रे गुड़ाए कोटपा एक्ट रे गुड़ाए टबेको दुकान गुड़ा को जो भी आपनकर निशा द्रव्य बिक्री होची स्पेसिफिकली नियर द एजुकेशन इंस्टीट्यूशन एक्ट निया जाउची। बेआईन कफ सिरप बिक्री करी माफिया मालेमाल हेउछंती आउ एपटे एहाकू सेवन करी अंधार को ठेली होई जाउछि युवपीढ़ी भविष्य। तेणु एथिप्रति युवपीढ़ी सचेतन हेबा जरूरी। बौद्धरू अलेखिका पृष्टि रिपोर्ट कनेक्ट न्यूज।